Hello students, good morning all of you. How are you? Are you fine? Very good. First of all, date 13/8/20. SW, then day is today, Thursday. Read and write sound of vowel A. आज हम आपको फिर से साउंड ऑफ वॉवल ए करवाएंगे. ठीक है, सबसे पहले देखिए ए एन. ए की साउंड होती है ए और एन की साउंड न. एन एन. अब देखो हमने यहाँ पे ए एन लिखा है. हमने जो फ्रंट का वर्ड है हमने वही चेंज किया है. देखो वी की साउंड व और सी की साउंड क. वी ए एन. देखो व एन वैन. क एन कैन. देखो मैं आपको यहाँ पे लिख के बता रही हूँ. पहले आप ए बनाएंगे स्लैंट एन. ए एन वी ए एन वैन. सी ए एन कैन. नेक्स्ट ए पी. ए की साउंड ए और पी की साउंड प. एप ऐप. एप ऐप. सेम एप ऐप ऐप. हमने फ्रंट जो वर्ड है जो आपका अल्फ़ाबेट है वो हमने चेंज किया हुआ है. क्या? एम की साउंड म और टे की साउंड ट. म एप मैप. ट एप टैप. देखिए मेरे साथ लिखें यहाँ पर और बोलें ए प ऐप. म ए प मैप. ट ए प टैप. नेक्स्ट ए टी की साउंड ट. एट एट. एट एट. एच की साउंड होती है ह. एट हैट. ह एट हैट. म एम की साउंड क्या बताई थी आपको? म एट मैट. एट हैट मैट. देखो एट हैट मैट. देखो एन वैन कैन. एन वैन कैन. ऐप मैप टैप. ऐप मैप टैप. एट हैट मैट. एट हैट मैट.